ये देख सकता है हम लोग मीठा वाला दो तो केडी दो तो उसको ये देख सकता है गाइस इतना बड़ा वाला केडी देख सको इतना मीठा है ये गाइस ये देखो अभी काट रहा है यहाँ पे आइसक्रीम खा रहे बच्चा है देखो कद्दू हेलो कद्दू चैन अन मम्मा दून आइसक्रीम दो दूँ यहाँ पे देख सकते हैं गाइस इतना मोटा है ये देखो फोन में छोटा देगा लेकिन असली बहुत मोटा है बहुत मीठा है गाइस एक बार हम ट्राई कर देगा आप लोग को बहुत मीठा गाइस